ਠੀਕ ਹੈ ਹਨਾ ਕਬਰਵਾਲਾ ਦੇ ਹਦਾਇਤ ਪਿੰਡ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਆਲਮ ਵਾਲਾ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ 17 ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਤਲਾਹ ਮਿਲੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਡੀਐਸਪੀ ਲੰਬੀ ਫਤੇ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਐਸਐਸਓ ਕਬਰਵਾਲਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪ੍ਰੌਂਪਟਲੀ ਐਕਸ਼ਨ ਕਰਕੇ और मौका मुआयना किया तो इनिशियल स्टेज असी एक सौ चौहत् की कार्रवाई की थी सी। लेकिन पुलिस अपना थोरोली इन्वेस्टिगेशन करके अठारह तारीख में असी मर्डर केस रजिस्टर दो अक्यूज हूँ तक फट चुके हैं जो मरण वाला है जसकोर उसकी वाइफ कुलदीप कौर और एक उसका फ्रेंड जगमीत सिंह दोनों ने मिलके और जसकोर कौर का मर्डर किया उसके बाद में इन्होंने किसी शक ना हो इसकी बिना पे इन्होंने उत्थे उसके मौदा पटक के और एक सिरिंज भी उत्थे रख दी उसके कोल की कि सभी ने लगे कि इसकी ड्रग से डेथ हुई है उसके बाद में इसके ब्लड भी निकला सी क्योंकि इन्होंने सिराणे के जो तकिया होंद उससे इसका गला दबा के और मर्डर किया तो कान के कुछ खून भी निकलिया तो इन्होंने कपड़े चेंज करके वो किसी कैनाल फेंक दिए वो भी अस रिकवर कर ली है और इन्हों दूजे कपड़े पहना के और चले गए थे तो साड़ी साबरवाला पुलिस की एक बहुत बड़ी कामयाबी है, है कि ब्लाइंड मर्डर ट्वेंटी फोर आवर्स असी ट्रेस कर लेडीज हैगी कुप कौर इसके खिलाफ अभी अभी रिसेंटली दिसंबर एक्साइज एक्ट एक एक के तहत एफ आई आर लॉन्च की थी। इसके खिलाफ एक एफ आई आर है जी रिगार्डिंग एक्साइज एक्ट की रिकवरी हैगी दिसंबर दो हजार तेईस केफ आई आर की तो समय रहे थे कौन तो हो देखो जी दो है इसके जगमीत सिंह रिलेशन एस्टेब्लिश हो गए थे इसके लिए दोनों आपस एक दूसरे के साथ रहना चाहते थे तो इसी वजह रंजिश के इन्होंने जस कौर का मर्डर किया हाँ जी दोनों अक्यूज अरेस्ट कर लिए जगमीत सिंह हैगा जो एक डिपा वाली है फाजिल का देवी चौथा रहन वाला है ये लास्ट डेढ़ दो मन से जो मरण वाला है और जगमीत आपस में एक दूसरे के फ्रेंड बने से उसके बाद में मरण वाले के वाइफ के साथ इसके संबंध नहीं एज ऑफ नाउ देखो अभी इन्वेस्टिगेशन हैगा अभी फड़े है बंदे वो डिटेल असली पे वेरीफाई करेंगे